अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज मैं जो आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है कटलेट्स की। तो कटलेट्स तो हर घर में ही बनते हैं और बहुत ही आम सी रेसिपी है, और ख़ास तौर पे रमज़ान में इफ्तारी में इन दिनों में तो ख़ास तौर पे जो है ना ये जो है रेसिपी बनती है। तो मैं आज आपको बिल्कुल ही एक डिफरेंट वे में इसको सेम इंग्रेडिएंट्स के साथ और सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाना सिखाऊंगी कि किस तरह से हम इसको थोड़ी सी लुक इसकी चेंज करके तो इसको और ज़्यादा मतलब समझे रेसिपी को अपग्रेड कैसे करते हैं। तो चले आए देखें इसको। हम जो चीज़ों की ज़रूरत है उसके लिए मैंने तकरीबन 3 पोटैटोज ले लिए, बॉईल करके इनको मैश कर लिया हुआ है। इसमें चिली फ्लेक्स जाएंगे और धनिया और थोड़ा सा चाट मसाला। इसकी जगह आप चाहें तो ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं और नमक हस्बे जायका। तो इसको मिक्स कर लेते हैं। अब एक मैं बाउल ले लूँगी, इसमें मैं ये आलू उबले हुए आलू डाल दूँगी। साथ ही इसमें मैं तकरीबन 2 टेबलस्पून, मैंने टीस्पून है इस वक्त मेरे पास, लेकिन इसमें 2 टेबलस्पून ये चिली फ्लेक्स जाएंगे, या आप अपने जायके के हिसाब से भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून इस पर मैं सॉल्ट ले रही हूँ और हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें थोड़े से हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए, और पुदीना वगैरह भी डाल सकते हैं, जो आपको मतलब पसंद हो आप इसमें वो चीज़ें ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल चुटकी के बराबर इसमें मैं ये चाट मसाला डाल रही हूँ, और इसकी जगह आप चाहें तो इसमें ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं। और अगर आप इसमें चिकन भी ऐड करना चाहें तो बॉइल्ड चिकन भी डाल के तो चिकन और पोटैटो के जो है वो फिलिंग तैयार हो जाएगी कटलेट्स की। इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम एक साइज़ के तकरीबन सारे इसकी बॉल्स बना लेंगे। लेकिन इसके एक साइज़ के हमने बॉल बना लेने। तो उसके बाद हमने इसको इस तरह से लेके थोड़ा सा प्रेस करना है। प्रेस करके तो आप किसी भी गोल शेप की मदद से चाहे तो आप अंडा भी ले सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको थोड़ा सा दबा के तो एक टोकरी सी बना लेंगे। इस तरह से इसको दबाएं और इसकी हमने एक टोकरी सी बना ले ली। इसको किनारों को भी अच्छे से इक्वल कर लेंगे। इस तरह के हाथों की मदद से इसको थोड़ा फैला के थोड़ा बड़ा भी कर लें, और साथ साथ इसको मोटा है तो पतला इस तरह से करके इसकी एक हम ऐसे टोकरी बना लेंगे। इन सब की हम ऐसे टोकरी बना लेंगे। ये देखें, ये सारी टोकरियाँ बना के हमने रेडी कर ली। अब इनको हम साइड पे करें, इसकी फिलिंग तैयार कर लेंगे। इसके लिए सबसे पहले जो हमें लिक्विड कोटिंग चाहिए, मतलब इसकी कोटिंग स्टार्ट करेंगे। 2 बड़े चम्मच मैंने इसमें मैदा लिया है और 2 बड़े चम्मच इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है। ये इसकी लिक्विड कोटिंग जो होता है वो मैं बना रही हूँ। अब इसमें पानी डाल के इसका पतला सा पेस्ट बना लेंगे। अच्छे से मिक्स करना है। लिक्विड पेस्ट भी हमारी रेडी है। और इसकी कोटिंग के लिए मैंने ये सेवइयों का, बारीक सेवइयों का एक पैकेट लिया है। तो इसको अब हम इस तरह से ये एक बाउल ले लेंगे जो हमने बनाया पोटैटो का। इसको इसमें रख के इसको अच्छे से शेक कर लें, और इसके अंदर हाथ की मदद से, चम्मच की मदद से इसको हर तरह से, मतलब आपने इसको गीला करना है अच्छे से। ये सब तरफ से इस पे ये लिक्विड लग जाए। इस तरह से
अब हम इसको उठा लेंगे, सारा लिक्विड निकाल देंगे और इस तरह से अब इसको हम सवैयों में रख के इसकी सवैयों से कोटिंग कर देंगे अच्छी तरह से। इस तरह से दबा दबा के यहाँ पे अच्छे से इसको कोट कर दें। बाकी का जितना एक्स्ट्रा होगा वो फिर हम निकाल देंगे। इसको हमने हर तरह से इस तरह से इसे गोल करके सब तरफ इसको अच्छे से लगा लेना। जो एक्स्ट्रा है वो हम इस तरह निकाल लेंगे। ये देखिए, ऐसे ये बिल्कुल एक बर्ड नेस्ट की तरह ये तैयार हो जाएगी टोकरी हमारी। ये देखें, ये इस तरह से बिल्कुल बर्ड नेस्ट की तरह ये तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से हमने सबको कोट कर लेना। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बास्केट्स नेट्स जो सी हैं बर्ड नेट्स, ये हमारे तैयार हैं। अब इनको हम फ्राई कर लेंगे। तेल गरम हो चुका है तो अब हम इसमें इसको फ्राई कर लेंगे। इसके लिए मैं एक स्पून की मदद ले लेती हूँ। इसमें मैं इसको ऐसे रखूँगी और फ्राई कर लेंगे। इनको ज़्यादा फ्राई करने की जरूरत है, सिर्फ हमें इसको क्रिस्प करना और कलर देना, क्योंकि पोटैटो भी कुक है हमारे। और इसको हम थोड़ी सी दरमियानी तेज़ आंच पे ही करेंगे क्योंकि हमें इसका क्रस्ट चाहिए। ये देखिए, इसको हम इसे निकाल देंगे। रेडी है। यहाँ से तो हम ये दूसरी भी डाल देंगे। ये देखिए कितनी जल्दी ये रेडी हो जाती है और ये टूटी भी नहीं बिल्कुल। थोड़ा सा टेक्निकल काम है, तो इंशाल्लाह अगर आप बिल्कुल जैसे स्टेप बाय स्टेप में बता रही हूँ वैसे बनाएंगे तो बिल्कुल वैसे ही बनेंगे जैसे ये बन रही हैं। इसको निकाल लेंगे क्योंकि इसको हमें ज़्यादा कलर भी नहीं देना। इस तरह से हम इसको अच्छे से ड्रेन कर लेंगे इसका ऑयल सारा। तब इसको हम निकाल लेंगे। अब इसमें जो हमने फिलिंग करनी है वो हमने अंडे बना के रखने हैं, क्योंकि हम इसको बर्ड नेस्ट की तरह बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने ये पनीर ले लिया है। तो आप भी चाहें तो जो सा है ये इसमें कॉटेज चीज़ जो सा वो यूज़ करेंगे। मेरे पास ये फिटा चीज़ पड़ा हुआ था तो मैंने ये ले लिया। तो अब हम इसके हाथ की मदद से इसके छोटे छोटे अंडे बना लेंगे इस शेप में, इस तरह से। तो अब हम इनके अंडे तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से एक शेप में मैंने ये बना के ये तैयार कर लिया है। इसके लिए देखिए मैंने इतना सा थोड़ा सा मैंने ये कॉटेज चीज़ का टुकड़ा लिया और इसको इस तरह से प्रेस करके गोल सा करके फिर उसके बाद हमें इसको एक साइड से इस तरह से राउंड करना है अच्छे से। तो ये अंडे की शेप हो जाएगी इस तरह से। देखिए, तो इस तरह से ये सारे अंडे बना लेंगे। तो अगर आप मैं इसके लिए टिप देना चाहूँगी कि अगर एक प्याली आपने कॉटेज चीज़ लिया है तो अगर आपका बाइंड नहीं हो रहा, लिक्विड ही हो सकता है कि उसमें अभी पानी रहता हो, तो आप इसमें 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर के भी ऐड कर सकते हैं। तो उससे फिर ये होगा कि अच्छे से उसमें जो पानी वगैरह अगर रह गया जिसकी वजह से वो बाइंड नहीं हो पा रहा तो वो अच्छे से बाइंड होके फिर अंडे बन जाएंगे। ये हम सारे रेडी कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये रेडी है। अब इसको हम जो सा है वो डेकोरेट कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ये धनिया के पत्ते लिए हैं। इसको मैं इस तरह से रख दूंगी। और इसको मैंने वैसे डेकोरेट करने के लिए खुद से मैंने नीचे थोड़ी सी सवैयाँ भी बिछा दी थी, इनका ज़रा अच्छा लगेगा।
तरह से धनिया के पत्ते हम इसको रख के इसे डेकोरेट कर लेंगे और फिर इसमें हम इस तरह से अंडे रख देंगे। जिस तरह से भी चाहें आप। इस तरह से हम ये सजा देंगे अंडों से इसे। तो ये देखिए कितने सिंपल तरीके से, कितने ज़बरदस्त सी हमारी रेसिपी एक डिफरेंट स्टाइल में वो रेडी हो चुकी है। तो आप लोग भी ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और दुआ में मुझे याद रखिएगा।